यहाँ ये नौकरानी टोबेल खोल के नाच रही थी कि तभी साहब फोन पर से बात करते हुए आता है। तब नौकरानी को देख चौंक जाता है। फिर यह नौकरानी कहती है, साहब आप तो इसका साहब कहता है। सुनीता तुम मेरे रूम में ये क्या कर रही हो, वह भी मेरे टोबेल पहन के। नौकरानी बोलती है, साहब वह मैं कपड़ा धो रही थी और मेरा न कपड़ा भीग गया, इसलिए मैं नहाकर कपड़ा चेंज कर रही थी। तब इसके साहब का नियत बदल जाता है और नौकरानी को बोलता है, वैसे तो तुम टोवेल में न बहुत खूबसूरत लग रही हो। तभी नौकरानी का भी नियत अपने साहब के ऊपर बदल जाता है। लेकिन आगे जो हुआ वो देख कर जाना। लेकिन उससे पहले बेटा, अगर तूने मुझे इग्नोर किया तो मैं तेरा सर्वनाश कर दूंगी। अगर तुमने लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब किया तो मैं तुम्हारे सारे सपने पूरे कर दूंगी। कि तभी मालकिन अपने पति को नौकरानी के साथ सोते देख घर छोड़कर चली जाती है।